हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। और ब्लॉग में आज शुरुआत करते हैं अपन जंगल की ओर तरफ रुख करते हैं। आज हम जाते हैं अभी क्या है कि हमारे जो पशु गाय हैं उनके लिए छाया करने के लिए जा रहे हैं जंगल के अंदर। देखते हैं आगे जंगल में क्या क्या मिल रहा है और ब्लॉग में बने रहिए। आजकल सब्सक्राइब भी नहीं बढ़ा रहे हो आप लोग, पता नहीं क्या कर रहे हो यार। बताइए हमारा जंगल कैसा है। अभी अंदर चलते फिर बताना कैसा क्या लगता है। अभी मम्मी और भी गई हुई है आगे, मैं जा रहा हूँ उनके पीछे पीछे। अभी तो गिर जाता है। और अब जंगल में एंट्री ले लिए मैंने दोस्तों, देख सकते हो आप। व्लॉग में बने रहिए। और जंगल देख सकते हो आप, कितना घना जंगल है, बहुत ही ज़्यादा घना जंगल है। जंगली जानवर बहुत ज़्यादा रहते हैं दोस्तों। यहाँ पे कुछ दिखाऊँ आपको, कुछ अलग ही है। यहाँ पे होटल है, अभी दिखाता हूँ उसका रास्ता। और ये जंगल तो देख ही रहे हो आप, किस चिड़ियों की चहचहाट की आवाज़ आ रही है। दिखाई नहीं दे रहा अभी तो कुछ जानवर है, बस पता नहीं कहाँ मिलेंगे। बने रहिए आप तो, बस लोग में देखते रहिए। आज मैं आपको जंगल का कुछ व्यू दिखाता हूँ। वैसे लोकेशन बहुत अच्छी है, कभी घूमने आओ, कमेंट करो, मेरे को बताओ इधर आओ तो आप लोग। देखिए आप, ये आ गए इस होटल का रास्ता, जिससे सफारी कराते हैं लोग खाती हुई गेस्ट हो। तो दोस्तों बताया करो आप लोग कैसा क्या है, अच्छा है क्या, गलत है क्या, सही है, कमेंट में बताया करो। कितनी अच्छी जगह है यहाँ पे दोस्तों, बहुत घना जंगल है, देख सकते हो आप। ये देखो कितना घना जंगल है, पहाड़ी इलाके, एकदम शांत वातावरण है। कुछ नहीं है, सिर्फ पशु पक्षियों की आवाज़ आ रही, चहचहाट की, देख सकते हो आप ही लोग। कमेंट करके बताना जैसे क्या है जंगल का व्यू। और अभी मेरे साथ के लोग मुझे दिखाई नहीं दे रहे, तो मुझे थोड़ा क्या डर सा लग रहा है। और यहाँ पे देखिए हमारी बारिश हुई थी तो उसका पानी अभी 2 दिन पहले, कल ही बारिश हुई थी। और ये देख सकते हैं आप। तो दोस्तों बताइए ऐसा क्या है, ऐसा कुछ अलग तो है जंगल में। वैसा जंगल वाली लाइफ की चीज़ ही होती है, बहुत सुकून मिलता है यहाँ पे। देखो कैसे मोरों की आवाज़ें आ रही हैं, सुन सकते हो आप, जैसे कोई साउंड का महीना चल रहा हो वैसी आवाज़ें आ रही है। तो दोस्तों सब्सक्राइब, लाइक, शेयर किया करो वीडियो को, ताकि मैं कुछ बढ़िया बढ़िया वीडियो बनाऊँ। और आप कमेंट करके बताया करो वीडियो कैसा लगा, क्या लगा, इसमें क्या सही क्या गलत करना है। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले व्लॉग में। आज का इतना ही बहुत है। डर सा लग रहा है मुझे तो, पता नहीं
कैसा कैसी आवाज़ें निकल रही है इधर से जंगल में। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले व्लॉग में। आज का व्लॉग यही ख़त्म करते हैं। लाइक शेयर कमेंट दबा के ठोका करो दोस्तों।